क्या आपको पता है कि जब कोई छींकता है तो भगवान का नाम लिया जाता है या फिर ब्लेस यू बोला जाता है? ऐसा क्यों? हर चीज के पीछे एक कारण होता है, तो इसके पीछे क्या कारण रहा होगा? तो इसके पीछे कारण यह है कि पुराने जमाने में छींक बहुत डेंजरस माना जाता था, क्योंकि पहले के टाइम पे आपको पता ही है कि बहुत बीमारियों का वैक्सीन नहीं था हम लोगों के पास, पॉक्स का भी यहां तक नहीं था, और छींकना एक प्लेग का संकेत हो सकता था। मतलब पॉसिबली कुछ बीमारी फैलने वाली है, ऐसा कुछ संकेत हो सकता था अगर बहुत लोग छींकना शुरू कर दिए तो। इसलिए दूसरे लोग छींकते हुए इंसान को देख के कहते थे कि भगवान तुम्हारी रक्षा करे। इसीलिए अभी छींकते टाइम हर कल्चर में भगवान का नाम लेने का प्रथा बन गया। यह है इसके पीछे की